मिले, let's meet them. अस्सलामुअलैकुम, होप यू ऑल आर डूइंग गुड। यहाँ पे हमारी वीडियो स्टार्ट होती हैं और आप इस पॉकेट में कुछ देख रहे हैं। जो ये लिफाफा है इसमें है लवासा, और ये लवासा इस शॉप से हमने लिए और इनके लिए जो एक खा रहे हैं। और सी ये पहले डॉग से जो हमें वहाँ पे मिले और इन्हीं के लिए तो सब मैंने ख़रीदा था। और आज हमारा लास्ट डे था और फर्स्ट चैलेंज कंप्लीट हुआ। तो सी तो अभी दिस इज समथिंग दैट आई एम इसको भी दो, एक ही खा रहा है यहाँ पे। ये लवासा में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा था। ये जो काला डागू था, खाला डागू, ये बहुत ही जंप कर रहा था। मन तो कर रहा था इसको डिसिप्लिन सिखाऊं, लेकिन नहीं, लेट इट बी, आज पार्टी है। सो इनको बाय करके फिर यहाँ पे जर्नी स्टार्ट हुई। और कुछ आगे जाके ये दो, इसका नाम है कालू, इसका नाम है गोपू, और ये जो बैठा था ये बहुत ही नखरे कर रहा था, टोटली इसने नहीं खाया। और सी वहाँ पे और एक डॉग था, ये बहुत ही फूफा जी की तरह नखरे वाला है और ये भी खाता नहीं है। तो मैंने कालू डागू के पास फिर से गया और इसको मैंने ये लवासा दिया। और लवासा हम कश्मीरी में इस रोटी को कहते हैं, अगर आपको समझ नहीं आया। सो ये सारा खुशी खुशी खा गया बेचारा। और अब इसको बाय करते हैं और चलते हैं। लेट्स गो। जो भी हमें मिलेगा देखते हैं कितने डॉगों की किस्मत में होगा। सी हियर वी गेट, यहाँ पे 1 2 3 4 5। खाओ खाओ खाओ, let's go. And this one we get alone here. Wait. I have something for you. Here we go. कैमरा होल्ड करने के लिए होना चाहिए कोई। Wait, come here. ये भौंक रहा था अभी। नाउ ही इज हैप्पी। बाय। देखते हैं अब कितने हमें मिलते हैं। यहाँ पे हमें छोटे पपीज मिले, लेट्स मीट देम। लो, ये खाएगा, ये छोटा सा पपी है इधर, बट रनिंग। लेट्स गो। यहाँ पे कुछ पपीज थे, मैंने ट्राई किया बट नो, दे आर नॉट गोइंग टू टेक इट। देखते हैं अब हमारे पास कोई मिलता है या नहीं। दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन टाइम, दिस इज द सेलिब्रेशन टाइम। सो हम तो सेलिब्रेशन करते ही है, मैंने सोचा क्यों ना आज किसी और को भी खुश किया जाए। They are living beings, so we should take care of them also. So let's finally अब हम उनको मिलने वाले हैं जो यहाँ पे ग्राउंड में बहुत ही कसरत से एक्सरसाइज करते हैं। जैसा कि आप जानते हो, जिनको मैंने इससे पहले भी वीडियोस में लाया। लेट्स मेक them happy. अब इनको खुश करने का टाइम आ गया। So let's do it. पहले साइकिल को पार्क करते हैं। Hey go. Wow. Come for you. Come. There you go. Go. Come. एक ही खा रहा है आज। आओ दिखाओ। Okay. Come. I think it's not done over.
तभी सब खा सकते हैं. Yeah. Oh no. Yes, yes, yes. Come. I have something for you. Come eat. It's not a limit. Yeah. Very good. Go. Eat. Are you happy now? What's that? आप खुश हो? Let's call them. Come. Don't fight, but yeah. इन दोनों को नाम रखो. Very good. So it's the last one. Finally, our last one. Come. Right. इनकी पार्टी तो चलेगी. इनको जो खाना था उन्होंने तो खा लिया. बट एज आई एम सीइंग देयर इज समवन इन द ग्राउंड जो हार्ड वर्क कर रहा है वहाँ पे, रनिंग कर रहा है. सो लेट्स सी हु इज ही एंड मे बी लेट्स मीट हिम एंड उसके बाद देखते हैं कि हम क्या करते हैं अपनी मॉर्निंग में. सो लेट्स डू इट. जब भी मौका मिले जो भी लिविंग बीइंग अराउंड है उनको खिलाने की कोशिश करें. सो यहाँ से कौन जा सकता है? बोट